नमस्ते, गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे एंड जूले। अभी ये मैसेज जो है मेरा जितना भी फॉलोवर्स जो अपना इंडियन दोस्त के लिए है, क्योंकि बहुत सारे मैसेज हो रहे हैं सर हिंदी में एक्सप्लेन करो बोल के। अभी मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि अभी जो ये यात्रा है वो पूरा अपना तिब्बत के लिए, मेरा खुद के कंट्री के लिए हम ये यात्रा कर रहे हैं, है ना। और मकसद तो हमारा प्रेसिडेंट मेरे उसमें एवरी टाइम हिंदी में ही एक्सप्लेन कर रहा है, आप लोग सुन सकते हैं। और ये जो 2 महीने का जो राइड है वो मैं कंट्री के लिए कर रहा हूँ, और ये जो है मैं पूरा टिबेटन में ही बना रहा हूँ। और उसमें आप लोग बुरा मत मानना, है ना, क्योंकि ये टिबेटन में ही चलेगा। और उसके बाद जो मेरा खुद का राइड हो, जो क्लाइंट के साथ हो, ग्रुप के साथ हो, वो पूरा फिर दोबारा हिंदी में ही होगा। नमस्ते, मैं अभी गुवाहाटी में हूँ, है ना, और सभी दोस्त को शमैस बोलता हूँ, है ना। तो इस ब्लॉग के थ्रू ये मैसेज मैं सबको देना चाहता था, क्योंकि बहुत सारे मैसेज मुझे आ रहा है पर्सनली इस वजह से। यस शमैस। गुड मॉर्निंग एवरीवन, प्रेस कॉन्फरेन्स गुवाहाटीला तिथे आणि बाबा सर्भिस प्रेस कॉन्फरेन्स माले सोन हरी गुवाहाटी 정말 심해도 나물 Hey, Shamas. A very good morning to everyone who gathered here. So first, I would like to welcome all the press and the Madam Urvashi, the BTSN National Executive Member, and the Goswami, the ABVP Executive Member, and our TYC President Gombala is also here. So first thing, TYC President Gombala will greeting the Madam Ji and the ABVP Goswami Ji. So first I would like to request President, can you please greet them with this Tibetan script? So now we'll start with the All India Bike Relay campaign introduction by Tibetan Youth Congress President Gopala. So I would like to request our President to give the introduction about the bike relays, All India Tibetan Youth Congress Bike Relay campaign. So President. Thank you. We'll address from here. Mic? Do we need mic? Okay. So which language will be more comfortable for you? Hindi or English में? हाँ जी? हिंदी। अच्छा। सभी मीडिया चैनल को बहुत बहुत धन्यवाद। आज ये हमारे प्रेस जो है आज हमारी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है हमारे तिब्बती युवा संगठन ने ऑर्गेनाइज किया है, और हमारे ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में आज हमारे भारत तिब्बत सहयोग मंच का नेशनल एग्जीक्यूटिव मैडम उर्वशी भी यहाँ जुड़ा हुआ है, और हमारे ABVP से हमारे एग्जीक्यूटिव गोस्वामी जी, और हमारे जो तिब्बतन यूथ कांग्रेस का इस बार का बाइक रैली में बाइकर्स अलग अलग हमारे इंडिया का क्षेत्र 7 जगह से जुड़ा हुआ हमारे 11 बाइकर्स, और हमारे तिब्बतन यूथ कांग्रेस का सेंट्रल एग्जीक्यूटिव का जॉइंट सेक्रेटरी, हम सब की तरफ से तिब्बतन युवा संगठन की तरफ से आप सबको नमस्कार और यहाँ जुड़ने के लिए धन्यवाद। ये जो ऑल इंडिया बाइक रैली जो है हम तिब्बती युवा संगठन ने नवंबर 22 को हमारे तिब्बत और भारत का सीमा बुमला से हमने शुरू किया है। ये बाइक रैली जो है वहां से शुरू कर लगभग ये 2 महीने का हम सफर है। 2 महीने में हम किलोमीटर के हिसाब से लगभग 20,000 से अधिक किलोमीटर कवर करना है, और राज्य के हिसाब से हम 20 से ज्यादा राज्य में हम कवर करके
या मैडम यू कैन ज्वाइन। ये पूरा यात्रा का हम 3 खास मकसद है। पहले जो है हमारे मुद्दा और मकसद, पहले जो है हमारा तिब्बत देश जो है, चाइना ने साल 1959 में हमारे देश के ऊपर कब्जा करने के बाद अभी भी तिब्बत के अंदर का स्थिति जो है बहुत गंभीर है। चाइना आजकल हमारे तिब्बत में जो हमारे धर्म, हमारे परंपरा, हमारे संस्कृति मिटाने का काम पे जुड़ा हुआ है, हमारे कल्चर के ऊपर जेनोसाइड। ये जो बाइक रैली का पहले मुद्दा जो है, चाइना को ये हमारे तिब्बत के अंदर कल्चर जेनोसाइड की जो पॉलिसी जो है वो रुकने का मांग जो है हमारे पहले मुद्दा और मांग के है। दूसरा जो है हम 20 राज्य में हम ट्रेवल करके हमारे भारत सरकार और भारतीय वासियों को हम तहे दिल से धन्यवाद करेंगे, क्योंकि लगभग 60 साल से अधिक भारत सरकार और भारतवासियों ने हमारे तिब्बत के ऊपर सहयोग किया था, समर्थन दिया था। हमको जो सॉलिडरिटी और सपोर्ट मिला था उसको हम बहुत बहुत धन्यवाद बोलने के लिए जो मकसद जो हमारे दूसरे मकसद है। इसके साथ साथ में हमारे भारत के जितना भी हमारे सांसद है उन सभी को हम ये रिक्वेस्ट निवेदन करते हैं कि भारत के संविधान में एक रेजोल्यूशन लेकर तिब्बत जो है आजाद देश था, अभी चीन के कब्जा में है बोल के एक रेजोल्यूशन जो लेने जो है हमारे दूसरे मांगे हैं। तीसरा जो है हमारे तिब्बत के इन्वायरमेंट के बारे में, अभी ऐसे जियोग्राफिकली लोकेशन अब देखा जाए तो तिब्बत जो है 3rd पोल माना जाता है हमारी यूनिक जियोग्राफिकल लोकेशन की वजह से। चाइना अभी वो जो 3rd पोल जो फर्दर जो प्लेटो जो है उसको पॉल्यूट कर रहे हैं। इसलिए पॉल्यूशन जो रुकने के लिए तिब्बत के अंदर जो इलीगल माइनिंग हो रहा है, इलीगल डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, जो डैम लगा रहा है, खासकर हमारे जो असम प्रांत में हमारे जो ब्रह्मपुत्र नदी हम सब का जीवन है, ब्रह्मपुत्र का नदी, अभी चाइना ने ब्रह्मपुत्र के नदी के ऊपर डैम लगाकर पानी रुक रहा है और चाइना से तिब्बत से डाइवर्ट कर चाइना में पानी जो है नदी गुजरात कर रहा है। इन सभी की चीज के ऊपर हमें बहुत कंसर्न है। इसके लिए जो तिब्बत का इन्वायरमेंट जो है न केवल हम तिब्बती के लिए नहीं बल्कि हमारे भारत के लिए और विश्व का जो इन्वायरमेंट इकोसिस्टम जो है बैलेंस रखने के लिए हमारे तिब्बत का इन्वायरमेंट जो है बहुत महत्वपूर्ण है। इसके लिए सबका संयोग के तौर से तिब्बत के इशू के ऊपर कंसर्न देकर इन्वायरमेंट के ऊपर जो हाईलाइट करना, उसको सपोर्ट देना जो है हमारे तीसरा मंगे है। इन खास 30 मंगे के साथ ये यात्रा हमने शुरू किया है। आज हम गुवाहाटी पहुंचा है और कल परसों से लेकर हमारे नॉर्थ ईस्ट का जो हमारे स्टेट मेघालय होकर और शिलीगुड़ी होकर फिर हम पूरा भारत में ट्रेवल कर ये 3 मकसद के साथ हम ये यात्रा कर रहे हैं। आप सभी मीडिया को जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप सबसे कुछ सवाल है तो फिर मैं सवाल पहले देने का ये करूंगा। 20 स्टेट्स में हम ट्रेवल कर रहे हैं। ये शुरुआत जो है अरुणाचल प्रदेश से किया है, दूसरा अभी स्टेट जो है असम है। इसके बाद हम मेघालय नागालैंड से होते हुए हम वेस्ट बंगाल ट्रेवल करेगा, फिर यूपी बिहार से होते हुए पूरा दक्षिण भारत तक, कर्नाटक तमिलनाडु से होते हुए ऊपर महाराष्ट्र से लेकर गुजरात राजस्थान से लेकर अंत में लास्ट में हम ये दिल्ली में समाप्त कर रहे हैं। ये पूर्ण मिलाकर 20,000 से अधिक किलोमीटर और हमारे 20 से ज्यादा राज्य में ट्रेवल कर रहे हैं। यात्रा में हमारे 11 बाइकर्स हैं और सपोर्ट सिस्टम में 4 हम सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी साथ में है। कुल मिलाकर हम 15 हैं। आप सभी में से सवाल कुछ क्वेश्चन फ्रॉम द मीडिया पर्सन बाइक में ले लीजिए, ये बाइक में ले लीजिए। और है थोड़ा सा है मैडम तो अब ये लेते थे बाइक जो प्रेस मीट जो है आपको खत्म कीजिए, फिर हम बाइक में जो बोलना है ना आप लोग श्योर और जो सभी को धन्यवाद। Our next speaker is Madam Urvashi. So I would like to request to have you pose. Oh, sir. Sorry, I'm sorry. First, Madam will greet all the writers with the traditional gangsha, Assami gangsha. बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू। हमारे जॉइंट सेक्रेटरी श्री चौपाल
हमारे टीम कैप्टन है নমস্কাৰ মই প্ৰথমতে সংবাদ মাধ্যমৰ মোৰ ভাই বন্ধুসকলকে মই প্ৰথমতে ধন্যবাদেৰে সেৱা জনাইছোঁ কিয়নো তেওঁলোকে তিব্বতীয়ান ইউথ কংগ্ৰেছৰ কথাখিনি ৰাইজৰ মাজলৈ নিব পাৰিব আৰু ইখন দেশৰ পৰা সিখন দেশলৈ তেওঁলোকে নিব পাৰিব গতিকে তেখেতসকলক প্ৰথমতে মই বহুত ধন্যবাদেৰে সেৱা জনাইছোঁ এতিয়া কথা হ'ল মই ভাৰত তিব্বত সহযোগ মঞ্চত মই নেশ্যনেল এক্সিকিউটিভ হৈ কাম কৰি আছোঁ 1992 চনৰ পৰা আমি 5 মে'তে আমি তিব্বতীয়ান মানে দালাই লামাৰ হকে কাম কৰাৰ কাৰণে আমি আমাৰ মঞ্চই গঠন কৰা হৈছিল আৰু তেতিয়াৰ পৰা আমি তিব্বতীয়ান মানে গোটেই মানুহখিনিৰ হৈ আছোঁ আৰু এইবিলাক আমাৰ উত্তৰ পূব মানে তিব্বতীয়ানৰ উত্তৰ পূব গতিকে আমাৰো উত্তৰ পূব কিয়নো তেওঁলোকে নিজৰ দেশৰ কাৰণে যিখিনি মানে ভাবি পেলাই মনস্থ কৰি পেলাই ওলাই আহিছে আচলতে সঁচাকৈ শলাগ ল'বলগীয়া কিয়নো নিজৰ দেশ নোহোৱা প্ৰতিজন মানে মানুহে গম পায় যে নিজৰ দেশত থকা মৰ্যাদাটো বা আনন্দটো কেনেকুৱা কিন্তু তথাপিতো এনেকুৱা বহুত মানুহ আছে যিয়ে ভাৰতত আহি সকলোৱে খালি নাগৰিকত্বৰ কথা ভাবে কিন্তু এনেকুৱা তিব্বতীয়ান মানুহখিনিক সেইকাৰণে মই মানে সদায় মানে ধন্যবাদ দিওঁ প্লাছ মানে সন্মান জনাওঁ কি তেওঁলোকে তেওঁলোকৰ যিটো তিব্বতীয়ান কালচাৰ সভ্যতা সংস্কৃতি বা ধৰ্মক জীয়াই ৰাখিবৰ কাৰণে ভাৰতবৰ্ষত ইমান সুন্দৰকৈ থকাৰ পিছতো নিজৰ কিন্তু কেতিয়াও আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ নাগৰিকত্ব বিচৰা নাই তেওঁলোকে আজিও আশা কৰি আছে যাতে তিব্বতত গৈ তেওঁলোকৰ সেই মানে ঠাইত তেওঁলোকে খুব সুন্দৰকৈ আকৌ এবাৰ তেওঁলোকে তিব্বতীয়ান মানুহখিনি জীয়াই থাকিব পাৰে দালাই লামা থকা অৱস্থাৰ পৰা গতিকে এইখিনিয়ে কথা আৰু তিব্বতীয়ান বাইক ৰেলীৰ যিটো আমাৰ কম্পু ধুন্দুকে যিটো মানে নেতৃত্ব লৈ পেলাই এই যিটো 15জনীয়া মানে দলটো লৈ পেলাই মানে গোটেই সৰ্বভাৰততে তেওঁলোকে প্ৰত্যেকখন মানে প্ৰদেশলৈ গৈ পেলাই যে তিব্বতৰ মুক্তিৰ হকে যিখিনি কথা ক'বলৈ ওলাই আহিছে তিব্বতৰ মুক্তি আৰু মানে ভাৰতৰ সীমা সুৰক্ষাৰ কথাটো খুব মানে জৰুৰী এই কথাটো কিন্তু বহুত মানুহে বুজি নাপায় যে তিব্বতৰ আজাদী হ'লে কি হ'ব সেইটো কথা কিন্তু প্ৰত্যেকজন মানুহৰ ভাৰতীয় মানুহৰ ভাবিবৰ হ'ল বিশেষকৈ আমাৰ অসমৰতো আৰু একেবাৰে ওচৰতে আছে গতিকে আমি আৰু বেছি মানে ইয়াক গুৰুত্ব সহকাৰে আগবাঢ়ি আহিবৰ হ'ল কিয়নো আমাৰ জীৱনদায়িনী ব্ৰহ্মপুত্ৰক আজি তিব্বত চাইনা গভৰ্ণমেণ্টে কি কৰিছে গোটেই ডেমবোৰ বনাই পেলাই আমাৰ আপোনালোকে দেখিছে অৱতৰত মানে বাৰিষা হয় আৰু যেতিয়া আমাক পানীৰ প্ৰয়োজন হয় সেই সময়ত নদীবোৰ শুকাই যায় গতিকে এইখিনিৰ কাৰণে দায়ী কিন্তু তিব্বত চৰকাৰ হয় কিয়নো ইচ্ছা কৰিলে তেখেতসকলে আমাকো জীয়াই ৰাখিব পাৰিলেহেঁতেন মানে মানুহৰ নিচিনাকৈ ঠিক তেনেকৈ আমাৰ যিটো তিব্বতীয়ান ইউথ কংগ্ৰেছে যিটো আপোনালোকে গম পাইছে আমাৰ ভাৰত তিব্বত সহযোগ মঞ্চৰ 13তম টাৱাং তীৰ্থযাত্ৰা এয়া এই টাৱাং তীৰ্থযাত্ৰাৰ লগত সংগতি ৰাখি 22 নৱেম্বৰৰ পৰা তেখেতসকলে যিটো আমাৰ ভাৰত আৰু তিব্বতৰ যিটো সীমা
সেই সীমাৰ পৰা বুমলা বৰ্ডাৰৰ পৰা তেখেতসকলে এই বাইক ৰেলী আৰম্ভ কৰিছে। গতিকে ইয়াত তেওঁলোকে বহুত বহুত মনত আশা লৈ পেলাই আহিছে। আমাৰ প্ৰত্যেকজন মানুহে আচলতে আমাকো অকণমান জনমানসত যাতে তেওঁলোকৰ সমস্যাবোৰৰ কথা আকৌ দৃঢ়ভাৱে সকলোৱে ভাবিবৰ কাৰণে ইচ্ছা কৰে বা তেওঁলোকক দেখি পেলাই আৰু মানুহখিনিয়ে জোৰদাৰ এই তিব্বতীয়ানৰ কাৰণে লাগে। এইটো কাৰণে তেওঁলোকে ইমানজন মানুহ গোটেই ভাৰতবৰ্ষ জুৰি পেলাই তেওঁলোকে ওলাই আহিছে। গতিকে মই ভাবোঁ যে আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ লগতে গোটেই পৃথিৱীবাসীয়ে পৰম পাৱন দালাই লামাৰ যিটো জন্মভূমি কৰ্মভূমি আছিলে, কৰ্মভূমিটো তেওঁ কৰিব নোৱাৰিলে, ভাৰতবৰ্ষতে কৰ্ম কৰি শেষ কৰিলে। সেইজন শান্তি নোবেল বঁটা বিজয়ী প্ৰায় পোৱা মানুহজনৰ কাৰণে আমি আচলতে প্ৰত্যেকজন পৃথিৱীবাসীয়ে তেওঁলোকৰ কাৰণে চিন্তা কৰিব লাগে। কিয়নো যিখন দেশে যিবোৰ মানুহে নিজৰ দেশখন হেৰুৱায় তেওঁলোকেহে বুজি পায় দেশৰ মৰ্যাদা। গতিকে আমি ভাৰতৰ মাটিত থাকি আমাৰ প্ৰতিবেশী দেশৰ কাৰণে আমি আচলতে সকলোৱে জোৰদাৰভাৱে লাগিব লাগে, কিয়নো তেওঁলোকে যাতে নিজৰ দেশত গৈ তেওঁলোকে স্থিতি ল'ব পাৰে। গতিকে কৈলাশ মানসৰোবৰৰ মুক্তি যদি তেওঁলোকৰ এই তিব্বত মুক্তিৰ কাৰণে একেলগে আমাৰ এইবোৰ কাম হৈ যায়, তেতিয়াহ'লে ভাৰতৰ কাৰণে যিটো মহাদেৱ শিৱৰ কাৰণে আমি যিটো আজি প্ৰত্যেকটো কথাতে পাৰ্মিশ্যন লৈ থাকিব লাগে চীনৰ, সেইখিনি কথাৰ পৰা আমি ৰেহাই পাম আৰু আমি যেতিয়াই মন যায় তেতিয়াই প্ৰভুক আৰাধনা কৰিবলৈ যাব পাম। গতিকে এইখিনি ইতিমধ্যে আমাৰ গংকুৱে গোটেইখিনি কথা কৈছে। গতিকে আপোনালোকে সকলোৱে খুব সুন্দৰকৈ এই কথাখিনিকে ৰাইজৰ মাজলৈ নিব আৰু তিব্বতৰ স্বাধীনতাৰে আমাৰ দেশ যাতে ভাৰতবৰ্ষ সুৰক্ষিত হয় আৰু আমাৰ ব্ৰহ্মপুত্ৰ জীৱনদায়িনী ব্ৰহ্মপুত্ৰই যাতে জীপাল হৈ আমাৰ অসমবাসীৰ লগতে ভাৰততে এই তেওঁ ব্ৰহ্মপুত্ৰ বৈ যাওক, কোনো ধৰণৰ বাধা বিঘ্নি নোহোৱাকৈ ডেমবোৰ যাতে উঠাই লয়। আমাৰ চৰকাৰেও এই ক্ষেত্ৰত অকণমান সহযোগ কৰিব লাগিব, কিয়নো যদি চৰকাৰৰ সহায় সহযোগ নাথাকে তেতিয়াহ'লে কোনেও অকলে কৰিব নোৱাৰে। কিন্তু তথাপিতো আমাৰ জনমানসৰ প্ৰত্যেকজন মানুহে ওলাই আহিব লাগিব তিব্বতৰ স্বাধীনতাৰ কাৰণে, চীনা সামগ্ৰী বৰ্জনৰ কাৰণে আৰু এইটো ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ যাতে আকৌ পুনৰ উদ্ধাৰ কৰিব পাৰোঁ সেইকাৰণে। গতিকে মই বিশেষ আৰু নকওঁ, বহুত কথাই ক'লোঁ। গতিকে আপোনালোকে এইখিনিকে আজি মই ক'লোঁ আৰু তেখেতসকলৰ যিসকল বাইকাৰ্ছ আহিছে ৰেলীত তেওঁলোকৰ সুস্বাস্থ্য কামনা কৰিলোঁ। তেওঁলোকৰ জীৱনৰ লক্ষ্য যাতে পূৰণ হয় আৰু তেওঁলোকে যে নিজৰ গৃহভূমিত আকৌ তিব্বতত তেওঁলোক খুব অনতিৰ কলমে গৈ তেওঁলোকে নিজৰ দেশত নিজৰ তিব্বতীয়ান ঝাণ্ডা উৰুৱাব পাৰে, সেয়ে মই ঈশ্বৰৰ ওচৰত এই মঞ্চৰ পৰা কৰজোৰে প্ৰাৰ্থনা কৰি পেলাই সামৰিছোঁ। बंद करें, बंद करना ये लो वो कहाँ से कहाँ तक कब कितने दिन चलेगा और कौन कौन होंगे शामिल? ये जो बाइक रैली का यात्रा जो है हम तिब्बती युवा संगठन ने तिब्बती यूथ कांग्रेस ने हमने ऑर्गेनाइज किया है। इसका शुरुआत जो हमारे नवंबर 22 तारीख को हम भारत और तिब्बत का सीमा गुमला जहाँ अरुणाचल प्रदेश में है वहाँ से हमने शुरुआत किया था। ये यात्रा जो है पूर्ण मिलाकर 2 महीने से ज़्यादा हम पूरा जो हमारे भारत का 20 से अधिक हमारे राज्य स्टेट में हम ट्रेवल कर रहे हैं। किलोमीटर के तौर से ये 20,000 से अधिक किलोमीटर कवर करके ये यात्रा है। कितने जन होंगे इस बाइक में? ये बाइक रैली में हमारे तिब्बतन यूथ कांग्रेस का अलग अलग 7 जगह में से 11 बाइकर्स जुड़ा हुए हैं।
और हमारे सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी टिबेटन यूथ कांग्रेस के हेडक्वार्टर ऑफिस में से हमारे जॉइंट सेक्रेटरी, मीडिया ऑफिसर, मैं 3 और हमारे एक मैकेनिक, कुल मिलाकर ये यात्रा में अभी 15 आदमी है। तो मोटिव क्या है बाइक ये बाइक यात्रा का निकालने का मकसद जो है, पहले हमारे तिब्बत का देश जो है साल 1959 में हमारे देश को चीनी ने हरा दिया था, कब्जा कर दिया था। अभी जो साल 1959 के बाद अभी तिब्बत के अंदर का स्थिति जो है बहुत गंभीर है। खासकर चाइना ने आजकल हमारे तिब्बत का धर्म, हमारे संस्कृति, हमारे परंपरा वो मिटाने का उन लोगों ने प्रयास चल रहे हैं, काम चल रहा है। उसको कल्चर जेनोसाइड के तौर पे, कल्चर जेनोसाइड को रुकने का मांगे जो है हमारे पहले मुद्दा और पहले मांगे है। दूसरा, हम पूरा राज्य में ट्रेवल करके हमारे भारत सरकार और भारत के वासियों को हम तहे दिल से धन्यवाद बोलने के लिए, टू एक्सटेंड आवर ग्रेटिट्यूड टू द गवर्नमेंट एंड पीपल ऑफ इंडिया फॉर देयर सॉलिडरिटी एंड सपोर्ट, ये धन्यवाद बोलने के लिए ये यात्रा है। इसी के साथ साथ हमारे भारत का जो संसद मेंबर है, जो हमारे भारत का मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, उन सभी को हम ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि जो सदन में तिब्बत के ऊपर एक रेजोल्यूशन लाकर, उस रेजोल्यूशन में तिब्बत एक आज़ाद देश था और ये चीनी का कब्जा के अंदर अभी देश है बोल के एक रेजोल्यूशन लेने का मांग है जो है हमारे दूसरा मांग है। तीसरा, हमारे तिब्बत का इन्वायरमेंट जो है, तिब्बत जो है चीन ने कब्जा करने के बाद चाइना लगातार हमारे तिब्बत के इन्वायरमेंट को पॉल्यूट कर रहे हैं, जैसे कि इलीगल डिफॉरेस्टेशन हो रहे हैं, इलीगल माइनिंग हो रहा है, हमारे नदी पूरा को डाइवर्ट करके या तो डैम लगाकर ये कर रहे हैं। खासकर ये जो हमारे असम का, हमारे पुराना असम का जो हमारे स्टेट राज्य जो है, हमारे ब्रह्मपुत्र का नदी हम सब का जीवन काल है। ब्रह्मपुत्र इज लाइफ सेविंग द रिवर ऑफ असम। अभी हमारे ब्रह्मपुत्र के नदी के ऊपर चाइना डैम लगाकर ये हमारे नीचे के डाउन स्ट्रीम का हमारे जो असम से लेकर बांग्लादेश से लेकर सबको खतरा पहुंचा रहा है। तो हमारे आवाज़ ये है कि चाइना का जो इन्वायरमेंट के ऊपर जो डेंजर जो क्रिएट कर रहा है वो न केवल हम तिब्बत के लिए नहीं, बल्कि ये जो है ग्लोबल कंसर्न है, जो हमारे तिब्बत इशू को सपोर्ट मिलने के लिए, इन्वायरमेंट इशू के ऊपर लोग का सहयोग और समाधान मिलने के लिए जागरूक करने का ये मकसद जो है हमारे तीसरा मकसद है। जो तिब्बत का जो आज़ादी का मांग आप लोग उठा रहे जी। हैं, ये कब से उठा रहे हैं? साल 1959 में जब हमारे देश चीन ने कब्जा कर लिया, हमारे परम पूज्य गुरु दलाई लामा जी और 80,000 तिब्बती हम यहाँ प्रदेश में इंडिया और अलग जगह में हम फैल गया। उसी समय से लेकर हमारा आज़ादी का मांग जो है शुरू है, अभी भी लगातार है। तो आपको लगता है कि भारत सरकार इसमें आपको मदद करेगी? वही संयोग के लिए हम ये अब जो है जागरूक हम कर रहे हैं। बहुत कौन सा स्टेप है आप लोग का? स्टेट अभी हमने शुरुआत जो है अरुणाचल प्रदेश से किया, आज हम असम में हैं, कल हम नागालैंड का कुछ हिस्सा में जाना है, इसके बाद मेघालय, इसके बाद वेस्ट बंगाल, फिर वहाँ से होते हैं यूपी बिहार से होते हुए जो साउथ इंडिया का कर्नाटक और तमिलनाडु से लेकर जो सेंट्रल इंडिया का राजस्थान से गुजरात से लेकर अंत में हम ये दिल्ली में समाप्त करना है जी। कितने दिन का लक्ष्य है ये? 2 महीने का, 7 दिन से ऊपर। थैंक यू। तो चले 독재 제 아는지 धन्यवाद जी, बहुत बहुत धन्यवाद सभी को। And Goswami and his team from ABVP present here, and he arranged everything regarding the press and everything, and we would like to thank him and all the media friends who gathered here who concerned about us Tibetan cause. So we would like to very thank you for attending here, and we have high tea also here, so have a cup of tea, and thank you everyone. Thank you so much. Andres Tirada. Ang anzo da sigin ke dire ane pura drink tang anzo drink anzo kamlai dolai dollar nge YouTube through chine chik message to chi ta young generation da ta thanda tang anzo chi di gore ane upcoming right India la ane participate chiro chi sra ane dirang lo la ane susu this rider in game bare kamla kini jarwa ane chik susu choni young generation din lo la ane migdön do lamdön do ki deshe din ka US chue 다 근데 수고 안전 주제 더 뿌라 땅에 렌스가 근데 상황 용도는 그들 망망 근데 파티스페트 지도는 야고 용가데 Ore young generation na tang anzo tata roya anzo da 양다 말디 요 말에 바이러스 맞아 양 디 이제 양나라다 숙체 막와 당을 앞에 뒤로 가보여로 봐. 쇼. 라이더스 차기로 봐. 이나 저다 막와 당에 다 고급디 단단디. 저
레군 게 쳐도다 슈루게 우리 지나 딜라야 그 자동이 제가 된다. 마음바 그 자동이 쳐도와 마음바 다 된대야 다시 강 종와이나야 딜라야 저 뭐가 보조 라이더스 이제 강마마 페르나스 디주야 그래서 왜 나도 배우기 그냥 나도 배우기 맞지나? 스위치에서 인지민지 되나는 갑자기 막나 그 난염수 나오는 때 영어에서 뭐 봐. 어디 선배 시에스케네 나는 약도 종종 그다음에 그 뭔가를 항상 약도 가지고 이제 나와도 아주 클라우드 때문에 이제 나온다. 지금 정보 땅에 있는데 지금 오늘 그 사자 강도 친구는 어떻게 돼야 되는데요? 그렇죠. 나서 그렇지 thank you 감라 한 감라 좋네요 메시지 리에나 믹스하게 메타 지고 지자네 저 라이더스 오늘 상마다 almost brotherhood와 저 라이더스 어디 시거로 콩그스 송와들랑에 달라트 상마 지고 지자네 알아는데 뭔가야 저 라이더스 저 강마마 냠추 나로 나서 디슈야 나서 아니 리그 베로치스 나 냠추 나나 리그 제 다미나조 로야 스스로 리그 베데나 손을 찍고 라게 이래고 말하다. 나도 별이 이해 못 하는데. 인지민지 나도 별이 인지민지 진짜. 아 그들래 딱 이해하게 되는 말이야. 나서 야 그런 거 찍을 때는 나도 오늘 이 대본도 나서 가리체 감라 나와라 이절 가리체 쉬에다 군이 샤마스 신라 इंजन बाइकर છે બસ કે પ્રેસ કોન્ફરન્સ તો બાઇક કે દેખાંગા દૂધી છે યુએસ યુસો थैंक यू और हमारे इंजन बाइक को मैं तो क्यों ड्राइव कर सकता हूं 상사 있는 거. धन्यवाद Oh, thank you. 여기가 못 당을 해. 여기가 있다. 아야 있다. 여기 보고. तदो सिन्ना दे drink 저 미디어 프레스 컨퍼런스 한다다 안돼 저 클린지기 유스에 상마 소리 돼 봐봐 상마 서비스 서비스 다 간시단데 칼라나 양 데일 తీసుకుంటూ 서비스 라도 데일 상마 민두 로 아는 거 슬리구를 단다 시에게 차시 지디요 잘라 라스너라와 심부도 선데 that's what 상마 드링 클리닝 체 chain loop chain clean che 누구도야? 룩도 여기 없어. 또 시리어스에 직전 차서 아니 왔어 시리어 वो लगाओ ग्रीस लगाओ हल्का सा ग्रीस लगा के रख दो फिर उसके बाद हम एक लूप में करेगा चेन का गरा ठीक है दांत नीचे वाला ऊपर तो ठीक
नहीं चलो वो अच्छा सा ठीक है ये मुझे दे दो बस बस ठीक लूप मुझे दे दो लूप लगाने की जरूरत नहीं पूरी हो तो गीली हो तो गया ना अब छोड़ दो लूप छोड़ दो लूप वो तो जब है जब अभी तो बोल रहा हूँ लूप क्यों लाया आप क्लीन कर दो एक उससे फिर साफ कर दो है ना क्लीन है ये 안돼 딱 하나 더 이제 근처서 원에 어디 가지다 바이크 뒤에 서비스 디오래 또 호가지다 오 컴니를 기시래 근데 와란디요라 그래 근데 보러 나오는데도 장어 수면도 샤마스 아니 나 다리가 이제 녹이 나라 스톱 지스트레이 쇼게 या लॉन्च है अने प्रेस कॉन्फ्रेंस दी छे रिंग बॉडी ले फैमिली आ कुछ अने दी जेला बागवा जो पूरा चेक चेन क्लीन छे ता चेन लूप छे ता अने नट टाइट करे छे अने जो छे अन दन दे ता कुछ लो चार्ज तुम खलास सा किस दे दी रो ये शमस अने दारा न स्टॉप छिगे अने लव यू ऑल अने समय मलम जरो छे मन तो दे लेगु दिला साथ सुबह याबो युवाई गे हो